a science book. All of you open a science book. सब लोग अपनी साइंस की बुक ओपन करिए. Now students, so we all have started the chapter number 8. Winds, storm and cyclones. So today I am going to explain you the part 5 of this chapter. Okay, all of you open a science book. Okay, so students, today we have to study about the thunderstorm. What is thunderstorm? Okay, so all of you open the page number 122. Page number 122. आप सब अपनी बुक का ओपन करिए. Then I am going to explain you the chapter. So students, many times during a storm which brings heavy rain, we also hear loud sound called thunder coming from the clouds and see the bright flashes of lightning as well. So generally जब बारिश होती है तो बारिश के साथ जो है आंधी तूफान भी आते हैं और फिर बिजली भी कड़कती है, तो we can hear a loud sound. तब हमें लाउड साउंड सुनाई देती है, बहुत तेज़ आवाज़ सुनाई देती है, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई, और एक लाइटनिंग दिखाई देती है जो कि स्काई से गिर रही हो. ठीक है, जैसे लाइटनिंग मतलब एक सिंगल रेज ऑफ लाइट आती है ऊपर से कड़कते हुए बहुत तेज़ आवाज़ के साथ. सो अ स्टॉर्म विथ थंडर एंड लाइटनिंग इज कॉल्ड थंडरस्टॉर्म. मीन्स वो आंधी तूफान जो थंडर और लाइटनिंग के साथ आ रहा हो, दैट इज द थंडरस्टॉर्म. अ थंडरस्टॉर्म इज accompanied by heavy rains or hail. Thunderstorm is produced by the dark clouds which form a fairly low altitude in the atmosphere. Thunderstorm is called Garajwala Tufan in Hindi. Thunderstorm develop in hot and humid tropical areas like India very frequently. This is because the heat of tropical area warms up the air and makes it rise up, whereas humidity provides the water vapor for the formation of clouds. A thunderstorm is formed as follows. So generally ये जो thunderstorm है ये कहाँ होता है? It is normally found in the tropical areas. ट्रॉपिकल एरिया में पाए जाते हैं इंडिया में, क्योंकि जो यहाँ का क्लाइमेट होता है बहुत ज़्यादा हॉट एंड ह्यूमिड रहता है, बहुत ज़्यादा वेट रहता है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, गर्मी होती है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर बढ़ता है, बहुत ज़्यादा हाई होता है. इसकी वजह से ये थंडर स्टॉर्म होते हैं. ठीक है, आंधी तूफान जिसकी वजह से हमारे क्लाइमेट में वेदर में चेंजेस होते हैं, आंधी तूफान आते हैं. सो द सन हीट्स द सरफेस ऑफ अर्थ. ऑब्वियसली जो हमारा अर्थ का सरफेस है वो सन के डायरेक्ट रेज से आता है. तो जो सन होता है हमारी अर्थ का सरफेस मतलब अर्थ का अपर पार्ट पूरा हीट कर देता है. द हॉट सरफेस ऑफ अर्थ वार्म्स द एयर इन कॉन्टैक्ट विद इट. द वार्म एयर बीइंग लाइटर इज राइजेस अप क्रिएटिंग अ लो प्रेशर एरिया. सो जो हॉट सरफेस अर्थ का रहता है वो एयर के कॉन्टैक्ट में आता है, और जो वार्म एयर रहता है, क्योंकि वी हैव स्टडीड दैट जो गर्म हवा होती है वो लाइट होती है, तो इट राइजेज अप क्रिएटिंग अ लो प्रेशर एरिया. वो इंक्रीज करती है, जब वो इंक्रीज होती है लो प्रेशर बना के, लो
वार्म एयर राइजेस, जैसी वार्म एयर राइज होगी, इट ट्रांसफर हीट टू द अपर लेवल ऑफ एटमॉस्फेयर एंड बिगिंस टू कूल द वाटर वेपर प्रेजेंट इन द राइजिंग एयर कूल एंड कंडेंस टू फॉर्म अ क्लाउड। तो ये क्लाउड फॉर्मेशन का स्टेप बताए कैसे क्लाउड फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। नाउ सम ऑफ द water vapor of cloud forms tiny water droplets and some of it turns into ice particles. The water droplets are carried upwards in the cloud by convection currents, but the ice particles drift downward. The friction between fast rising water droplets in the cloud and falling ice particles producing opposite electric charge होते हैं। So जो water droplets होते हैं और जो ice particles रहते हैं, जो वार्म एयर्स और कूलर एरियाज का जो डिफरेंस होता है, लो प्रेशर एरिया क्रिएट करता है, जिसकी वजह से ये ट्रांसफॉर्मेशन होता है, ये चेंजेस होते हैं। ड्यू टू दिस द टॉप ऑफ क्लाउड बिकम्स पॉजिटिवली चार्ज एंड द बॉटम ऑफ क्लाउड बिकम्स नेगेटिवली चार्ज। और इस रीजन की वजह से जो क्लाउड का बॉटम रहता है, ठीक है, जो क्लाउड का अपर पार्ट रहता है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है और जो क्लाउड का नीचे वाला पार्ट रहता है वो नेगेटिवली चार्ज रहता है। और दोनों अपोजिट रबिंग से जब दोनों पार्ट की रबिंग होगी तो क्या होगा, इट फॉर्म्स अ थंडर। Now the next topic is precaution to be taken during a thunderstorm। तो thunderstorm के टाइम पे हम कौन से precautions लें, कौन सी क्या चीज़ें ध्यान में रखें ताकि हम अपने आप को सेफ रख सकें। So a thunderstorm is always accompanied by lighting। तो thunderstorm जनरली किसकी वजह से होता है, लाइटिंग की वजह से होता है, ठीक है। थंडरस्टॉर्म इज accompanied by lightning। लाइटिंग के थ्रू होता है। लाइटिंग इज अ ग्रेट इलेक्ट्रिक स्पार्क। व्हेन लाइटिंग स्ट्राइक्स द अर्थ इट कैन किल पीपल। तो ऑब्वियसली क्या होता है, इलेक्ट्रिक स्पार्क होता है, इलेक्ट्रिक करंट होता है, जो जब अर्थ पे पड़ेगा तो इट कैन इवन किल द पीपल, तो लोग की जान भी जाती है। इट ऑल्सो डैमेजेस बिल्डिंग। और जब अगर बिजली आती है, ऊपर से बिजली कड़कती है तो क्या होता है, बिल्डिंग्स पे भी पड़ेंगी तो क्या होगा, बिल्डिंग्स को भी डिस्ट्रॉय करेगी, डैमेज करेगी। We should take the following precautions during the thunderstorm to protect ourselves from lightning। Now अब ऐसे now कौन से precautions हमें लेने चाहिए कि हम अपने आप को बचा सकें इस thunderstorm से। So we should not sit near a window during lightning। तो जब lightning हो रही हो तो हम विंडो के पास में नहीं बैठे। Open garages, storage sheds and metal sheds are also not safe place to take shelter during lightning। तो जो ओपन गैराज होते हैं, स्टोरेज शेड्स होते हैं, जो कि जिसको हम टीन बोलते हैं, मेटल की टीन्स होते हैं, उसके नीचे हम नहीं लेटे, उसके नीचे हम ना हो। वी शुड नॉट टेक शेल्टर अंडर एन अम्ब्रेला विद अ मेटालिक एंड ड्यूरिंग लाइटिंग। और हम अम्ब्रेला को जब बारिश हो रही हो तो अगर आप बाहर हैं, बहुत ज़्यादा बिजली कड़क रही हो तो आप अपने पास अम्ब्रेला मत लीजिए, अम्ब्रेला मत रखिए, क्योंकि अम्ब्रेला की जो बॉडी होती है वो मेटालिक होती है और इलेक्ट्रिक करंट डायरेक्टली इस पर ईजी फॉल हो सकती है, उसको पकड़ सकती है। This is because metallic end of umbrella may act as a conductor for lightning and harm us। तो जो umbrella का जो नीचे वाला लोअर पार्ट होता है वो मेटालिक होता है, मेटल का होता है, जिसकी वजह से वो कंडक्टर है फॉर द लाइटनिंग, लाइटनिंग को इजीली वो पकड़ सकता है, ठीक है, और उससे हमें नुकसान हो सकता है। We should not take shelter under an isolated and tall tree। और हमें कभी शेल्टर नहीं लेना चाहिए, मीन्स जो लंबे लंबे जो सिंगल ट्री होते हैं, टॉल ट्री होते हैं, उसके नीचे नहीं खड़ा होना चाहिए। दिस इज बिकॉज एन आइसोलेटेड टॉल ट्री इज मोर लाइकली टू बी हिट बाय लाइटनिंग ड्यू टू इट्स नियरनेस टू द क्लाउड। क्योंकि जो टॉल ट्री होते हैं, बड़े पेड़ होते हैं, वो ज़्यादा आसमान के पास में होंगे, वो ज़्यादा बड़े हैं तो ऑब्वियसली वो क्लाउड के नियर में होंगे, जिसकी वजह से लाइटनिंग ईजिली उस ट्री पे पकड़ सकती है और अगर आप उस पेड़ के नीचे हो तो आपको भी हार्म हो सकता है। वी शुड टेक शेल्टर अंडर अ स्मॉल ट्री। जो छोटा पेड़ हो उसके नीचे जाके खड़े हो जाए। वी शुड हाउएवर नॉट लाई ऑन द ग्राउंड ड्यूरिंग लाइटनिंग। और हमें ग्राउंड के नीचे भी खाली नहीं खड़ा होना चाहिए जब लाइटनिंग हो। अ कार और अ बस इज अ सेफ प्लेस टू टेक शेल्टर ड्यूरिंग लाइटनिंग।
कंडक्ट कर सकती है, पकड़ सकती है, इस वजह से आप रूम में रहें। Before we describe a cyclone, it is necessary to know what supplies energy to form and sustain it. The energy required to form a substance or cyclone comes from the heat of condensation of water vapor present in moist air rising from the surface of hot sea water. तो कंडेंसेशन ऑफ वाटर वेपर की वजह से साइक्लोन्स आते हैं, ठीक है। जब हॉट सी वाटर का सरफेस एरिया बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, तो क्या होगा, वाटर का कंडेंसेशन होगा, जिसकी वजह से साइक्लोन्स आते हैं। A cyclone is powered by the heat of condensation of water vapor present in the warm, high moisture air which rises from the warm sea surface and condenses at high altitude to form clouds. Now next we have to study about the cyclones. What are cyclones? So all of you open page number 124. A cyclone is a huge revolving storm caused by very high speed winds blowing around a central area of very low pressure in the atmosphere. तो साइक्लोन होता है स्टॉर्म के, तूफान के घूमने से, ठीक है। एक ह्यूज टाइप ऑफ बॉल आता है एकदम सेंट्रल एरिया, एक सेंटर होता है और वो बहुत तेज डाउन करता है, जो कि अपने आसपास की सारी चीज़ों को अपने चपेट में ले लेता है, अपने अंडर में ले लेता है। अ साइक्लोन इज फॉर्म्ड ओवर वार्म सी वाटर। साइक्लोन कहाँ बनता है, वार्म सी वाटर में बनता है, ठीक है। एंड इट इज अबाउट 10 to 15 किलोमीटर हाई, और 10 to 15 किलोमीटर हाई होता है। अ साइक्लोन रिवॉल्व्स ड्यू टू द फोर्स एक्सर्टेड बाय द रोटेशन ऑफ अर्थ। साइक्लोन अर्थ की रोटेशन के में जो अर्थ के में रोटेशन हो रहा है उसकी फोर्स की वजह से ये साइक्लोन होता है। द सेंटर ऑफ अ साइक्लोन इज अ काम एरिया हैविंग वेरी लो एयर प्रेशर। तो जो साइक्लोन का सेंटर होता है उसका बहुत कम प्रेशर होता है, कम एरिया होता है। द सेंटर ऑफ साइक्लोन इज कॉल्ड द आई ऑफ द साइक्लोन। सेंटर, साइक्लोन के सेंटर को हम आई ऑफ द साइक्लोन बोलते हैं। द डायमीटर ऑफ द आई ऑफ साइक्लोन वेरीज फ्रॉम 10 to 30 किलोमीटर। तो और जो साइक्लोन का डायमीटर होता है वो अबाउट नियर 10 to 30 किलोमीटर्स तक होता है। द आई ऑफ साइक्लोन इज अ रीजन फ्री ऑफ क्लाउड्स एंड इट हैज ओनली लाइट विंड्स। तो जो साइक्लोन का जो एरिया है वो इट कैरीज द लाइट विंड्स अराउंड द काम एंड क्लियर आई ऑफ साइक्लोन। देयर इज अ क्लाउड रीजन अबाउट 50 किलोमीटर। तो आपको साइक्लोन के बारे में बताया गया है। तो हम साइक्लोन को जनरली इन हिंदी में चक्रवात और भवंडर बोलते हैं, ओके। नाउ द नेक्स्ट इज हाउ अ साइक्लोन इज फॉर्म। साइक्लोन कैसे बनता है, हाउ अ साइक्लोन इज फॉर्म्ड। अ साइक्लोन इज फॉर्म्ड इन द एटमॉस्फेयर ओवर वार्म सी वाटर नियर द इक्वेटर ड्यूरिंग द हॉटेस्ट समर मंथ्स। तो समर का जब मंथ होता है, जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो अर्थ का टेम्परेचर राइज होता है, तो सी वाटर भी राइज होता है, ठीक है, जो कि इक्वेटर में प्रेजेंट है। इसकी वजह से ये साइक्लोन फॉर्म होता है। फैक्टर्स लाइक टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन एंड रोटेशन ऑफ अर्थ कंट्रीब्यूट टू द डेवलपमेंट ऑफ अ साइक्लोन। तो ये जो फैक्टर्स हैं जैसे कि टेम्परेचर हो गया, ह्यूमिडिटी हो गया, विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन, रोटेशन, ये सब साइक्लोन की रीजंस हैं। नाउ द फॉर्मेशन ऑफ अ साइक्लोन कैन बी एक्सप्लेन्ड एज फॉलोज। नाउ अब ये साइक्लोन कैसे होता है। द सन हीट्स द सी वाटर टू मच ड्यूरिंग समर। सन क्या करता है, सी वाटर को बहुत ज़्यादा हीट कर देता है गर्मी में। वार्म एंड मॉइस्ट एयर राइजेस अप वेरी रैपिडली फ्रॉम द हॉट सी सरफेस। और जो वार्म और मॉइस्ट एयर रहता है वो हीटअप हो जाता है और हाई लेवल पे चला जाता है। दिस क्रिएट्स एरिया ऑफ लो प्रेशर कॉजिंग कूल एयर टू रश टू फिल द vacant space. As the warm and moist air containing a lot of water vapor rises higher in the atmosphere, gets cool and the water vapor present in the condenses to form thick clouds. तो ये सारा आपका प्रोसेस दिया है कि साइक्लोन कैसे बनता है। तो ऑब्वियसली these all form due to the change in the atmosphere, humidity, temperature, pressure, इन सब की वजह से ये साइक्लोन्स का फॉर्मेशन हो रहा है, थंडरस्टॉर्म्स हो रहे हैं, ठीक है। तो जो अनयूजुअल हीटिंग है, अनयूजुअल ह्यूमिडिटी है, टेम्परेचर है, प्रेशर है, इन सब की वजह से सारे कॉजेज हो रहे हैं। नाउ द नेक्स्ट इज अ साइक्लोन इज कॉल्ड हरिकेन इन द अमेरिकन कॉन्टिनेंट। अमेरिकन कंट्री में साइक्लोन को हरिकेन बोलते हैं। अ साइक्लोन इज कॉल्ड टाइफून इन जापान। और जापान में इसको टाइफून बोला जाता है एंड फिलीपींस में भी इसको टाइफून बोलते हैं, ओके। सो बस समझ में आ गया आपको। So students, today we have learned about the cyclones and thunderstorm. Now what are the destruction caused by the cyclones?
नुकसान होता है. We will study now this. Okay. So cyclones are the greatest storms on earth. Cyclones can be very destructive. ये बहुत ज़्यादा destructive होते हैं, नुकसान दे सकते हैं. So, cyclone cause widespread destruction and loss of life in coastal areas and villages by producing extremely high-speed winds, by lifting the seawater several meters high, and by bringing torrential rains. So, cyclones बहुत ज़्यादा destructive होते हैं. कैसे? बहुत ज़्यादा आंधी तूफान लाएंगे. साइक्लोन्स की वजह से वाटर का प्रेशर हाई होगा, इंक्रीज होगा. ठीक है, बहुत ज़्यादा बारिश होगी. तो ये सारे कॉजेज हैं जो साइक्लोन्स की वजह से हो रहे हैं. So students, today we have studied about the thunderstorm and cyclones. So students, how the thunderstorms form, thunderstorm कैसे बनता है, क्या कॉजेज है. मेन चीज़ है प्रिकॉशन. जब सडनली, वन इम्पॉर्टेंट थिंग आई वांट टू टेल यू, जब सडनली ये सारी चीज़ें होती हैं स्टूडेंट्स, तो येस ऑफ कोर्स वी डोंट अंडरस्टूड कि हमें क्या करना है. तो स्टूडेंट्स, आप सेफली, बेस्ट थिंग इज़ दैट, अगर कभी मौसम चेंज हो, बारिश हो रही हो, कुछ हो, तो आप घर में रहना ज़्यादा प्रेफर करिए. ठीक है, अदरवाइज़ आप बाहर जा रहे हो, क्योंकि मान लो मौसम कभी भी बहुत ज़्यादा चेंज हो सकता है. ठीक है, तो अगर आप कहीं घर के बाहर हो तो आप डेंजर में रह सकते हैं, क्योंकि ना आपको वो सेफ प्लेस मिलेगा. ठीक है, ना सेफ एरिया मिलेगा. इसलिए बेटर हो कि अगर कभी मौसम ख़राब हो तो आप घर से बाहर ना जाएं, अपने घर पे रहें, अपने फैमिली मेम्बर्स को घर से बाहर ना जाने दें. ठीक है, तो ये छोटी चीज़ों का हमें ध्यान देना चाहिए. और अगर इवन आप बाहर भी हो तो भी आपको पढ़ाई जाती है, जो चीज़ें आप बुक से सीख रहे हो, जो आपको स्कूल में टीचर्स पढ़ा रहे हैं, उनसे आपको नॉलेज मिल रही हो. ठीक है, आप उन चीज़ों को फॉलो करिए. जैसे कि अभी हमने थंडरस्टॉर्म के बारे में पढ़ा कि थंडरस्टॉर्म में हमें किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए. पहली बात तो हमें कहीं ओपन एरिया में, हमें कहीं जो है टॉल ट्रीज़ हो, टॉल ट्रीज़ के नीचे नहीं खड़ा होना चाहिए. ठीक है, और हमें बस कहीं हो या फिर कार हो तो हम उसके अंदर खड़े रहें. जो मेटेलिक शेड्स होते हैं, टीन वगैरह होते हैं, हम उसके नीचे ना खड़े हों, क्योंकि वो कंडक्टर की तरह वर्क करता है और उससे हमें हार्म हो सकता है. अम्ब्रेला, बारिश हो रही हो तो बोलते हैं कि अम्ब्रेला यूज़ करो, बट अगर बारिश के साथ बिजली भी कड़क रही हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा बिजली कड़क रही हो, तो आप अम्ब्रेला मत यूज़ करिए, क्योंकि अम्ब्रेला का जो लोअर एंड होता है, इट इज़ ऑफ मेटल, वो मेटल का होता है एंड इट कैन कंडक्ट द इलेक्ट्रिसिटी. ठीक है, नाउ द नेक्स्ट वी हैव स्टडीड दैट कि आप बस और कार में रहिए. अगर आप नहा रहे हो या फिर आप कहीं बीच पे हो या फिर आप स्विमिंग पूल में हो, तो आप जल्दी से अपने रूम में चले जाइए, बिल्डिंग के अंदर चले जाइए, ताकि आप सेफ रहो. जनरली क्या होगा, अगर आप इन चीज़ों को ध्यान में नहीं रखोगे, आपको ये सारी चीज़ें पता नहीं होंगी, तो आप डेंजर में हो सकते हो. इसलिए आपको नॉलेज दी जाती है, ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं कि आप सेफ रह सको, आप कुछ सीखो, अपने फैमिली वालों को भी बताओ. ठीक है, ताकि वो भी अपना ध्यान रख सकें. So students, now we have to study about the destructions caused by the cyclones. क्या destruction होते हैं, क्या destruction मतलब होता है बर्बादी, तबाही. तो क्या causes होते हैं cyclones की वजह से. So हमने cyclones के बारे में पढ़ा है कि cyclones बहुत ज़्यादा harmful होते हैं. ठीक है, जिसका नॉर्मल वर्ड है भवंडर, चक्रवात, जो कि वाटर के प्रेशर हाई करता है, जिसके बहुत सारे नुकसान हैं. और साइक्लोन्स की वजह से भी बहुत सारी लाइफ डिस्ट्रॉय होती हैं. हर साल जब बहुत ज़्यादा बाढ़ आती है, बारिश होती है, तो कई सारी लाइफ बर्बाद होती हैं, कई सारे लोग अपनी फैमिली को खो देते हैं. ठीक है, तो हमें गॉड का ब्लेस करना चाहिए कि अभी तक हमने ये चीज़ें फेस नहीं करी है, हम सब सेफ हैं. सो स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही काफ़ी है. Now in the next video I will explain you about the destructions caused by the cyclones. Till that you have to read the chapter once again. जितना पढ़ाया है उतना एक बार फिर से read करिएगा. Okay? Thank you students.